ਸਤ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਪੈਡਾਗੋਜੀ ਦੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਅਨ ਅਫੀਸ਼ਲ ਆਨਸਰ ਕੀ ਨੂੰ ਇਹ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਪੀਐਸ ਟੈਟ ਪੇਪਰ 1 ਜਿਹੜੀ ਕੰਡਕਟ ਕਰਵਾਈ ਗਈ ਹੈ ਜੀ 1 ਦਸੰਬਰ 2024 ਨੂੰ ਸੋ ਦੇਖ ਲੈਣੇ ਆ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੈਗੇ ਆ ਐਂਡ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਸੈੱਟ ਹੈਗਾ ਜੀ ਉਹ ਹੈਗਾ ਜੀ ਬੀ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪਹਿਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ चूज द करैक्ट ऑपन टू कंपलीट द फॉलोइंग डैश सैंड थ्री ऑप्शन नंबर उस बाद देखो बाटवा जो प्रश्न है जी द थ्योरी ऑफ ट्रांसफॉरमेल जनरेटिव ग्रामर इज कंटेंट इन लगा बोथ चौमसकी एंड चौमसकी आसपैक्ट ऑफ थ्योरी ऑफेक्स बोथ वन एंड टू अगला प्रश्न देखो सिक्सटी थ्री choose the correct option to complete the following sentence current and i are very good friends we have known dash for a long time either which each other 64 person dash is a method of word formation whereby one or more syllables are removed from longer words so either which correct option clipping choose the correct option to complete the following sentence pedro was so short he couldn't see dash the steering wheel over laga 65 the सिक्सटी सैवन की जेकर मैं गल कर तो ये लगाना है चूज बिटवीन प्रेजेंट सिंपल और ये देख लो मिसिंग है कुछ क्वेश्चन कंटीन्यूअस फ्रॉम द ऑप्शन फ्रॉम रैकट्स वर्बस इन द फॉलोइंग सेंटेंस पीपल लिव लॉन्गर ट्रीटमेंट ब्रैकट द विच गैट मोर एक्सपेंसिव एच आर लिविंग एंड गैटिंग सही जवाब आऊगा सिक्सटी सैवन देखो डैश इज द टर्म दैट डिनोट्स हिस्टोरीकल प्रस्पेक्टिव फॉर स्टडिंग लैंगुएज ए करेक्ट ऑप्शन लगा दो ऑप्शन बी डायक्रोनी अगला प्रश्न देखो सिक्सटी एट चूज द करैक्ट ऑपन टू कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसिज द बॉस डैश मीट द विजिटर फॉर कॉफी एट इलेवन थर्टी ए लगा दियो. इज गोइंग टू अगला प्रश्न देखो चूज द करेक्ट ऑप्शन टू डिसाइड विच tense टेंस टू पुट verb वर्ब इन टू द फॉलोइंग सेंटेंसिज सो लगा दियो स्टेड शेयर्ड वेंट ऑप्शन बी जवाब सही है अगला प्रश्न देखो जी फोनोलॉजिकल to the टू द अबिली टू ऑप्शन नंबर ए रिफलैक्ट एंड मैनुपलेट द साउंड स्ट्रक्चर ऑप्शन ए लगा दियो ਅਗਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਦੇਖੋ which of the following is the most appropriate method to monitor the progress of children with learning disability ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾ ਦਿਓ অপਸ਼ਨ D structured behavioral observation ਅਗਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਦੇਖੋ ਜੀ choose the correct option to complete the following sentences ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ Richard didn't help me he sat in an armchair and dash nothing doing ਲਗਾ ਦਿਓ অপਸ਼ਨ ਨੰਬਰ B ਤੇ 73ਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਜੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ choose most suitable title for the passage ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ most suitable टाइटल लगाना है रिस्पोंसबिलिटी ऑफ फायर फाइटर ऑप्शन नंबर सी अगला प्रश्न देखो सैवनटी फोर मेन फोकस ऑफ द पैसेज चूज द करैक्ट ऑप्शन तो ये लगा द प्रॉपर इंस्टॉलेशन ऑफ फोम स्मोक डिटेक्ट ऑप्शन नंबर दो अगला प्रश्न देखो द पैसेज इंप्लाइज़ दैट डेड एयर स्पेस इज मोस्ट लाइकली टू बी फाउंड ये लगाना है क्लोज टू वेयर अ वॉल मेट्स अ सीलिंग ऑप्शन नंबर बी जॉब तक लगा, लगा दौ टिकेक अगला प्रश्न देखो जिदा दे जा रहा पैसेज स्टेटस दैट कंपेयरड विद पीपल हु डू नॉट हैव स्मोक डिटेक्ट परसन विद हू लिव इन होम्स विद समोक डिटेक्टर है फिफ्टी परसेंट बैटर चांस ऑफ सर्वाइविंग अ फायर ऑप्शन नंबर ए जवाब से लगा दौ टिकिक अगला प्रश्न देखो सैवंटी सैवन स्मोक डिटेक्टर शुड नॉट बी इंस्टॉल नियर अ विंडो बिकॉज अ ड्राफ्ट में पुल स्मोक अवे फ्रॉम द डिटेक्टर ऑप्शन नंबर थ्री त लगा दियो टिक अगला प्रश्न देखो द पैसेज इंडेट दैट वन रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ अ फायर फाइटर इज टू अगला ऑप्शन आजगा जी लास्ट से स्पीक टू स्कूल चिल्ड्रन एंड कम्युनिटी ग्रुप्स अबाउट द इंपॉर्टेंस ऑफ प्रिवेंटिंग फायरस अगला प्रश्न देखो सैवंटी नाइन अस्मोक डिटेक्टर्स मस्ट ऑलवेज भी प्लेसड एह लगा दियो ऑप्शन नंबर बी आउटसाइड ऑल बैडरूम्स इन अ होम अगला प्रश्न देखो जी लिखा हुआ चूज द करेक्ट एंटोनीम प्रिवेंशन द वर्ड हैज़ बिन टेकन फ्रॉम द पैसेज ए लगा दियो एग्रावे ऑप्शन नंबर डी जवाब तीस लगा दिए अगला प्रश्न है जी एटी वन चूज द करैक्ट राइट मीनिंग ऑफ द वर्ड बिफोर हैंड यह लगा दियो अरलीयर चूज द रइट मीनिंग ऑफ द वर्ड मेरेकल ये लगा दौ वंडरफुल ईवेंट अगला प्रश्न देखो चूज द वर्ड और फ्रीजेज फॉर द प्रोनाउन इन अटैलिक्स सो ये लगाना है द कैज रिकॉर्डर अगला प्रश्न देखो हू वॉज जैनी एंडरसन चूज द करैक्ट ऑप्शन ये लगा दौ प्रोफेसर स्मिथ सैक्रेटरी अगला प्रश्न देखो जी फिल इन द ब्लैंक्स फ्रॉम द ऑप्शन बिलो जैनी एंडरसन सजैसटड दैट डॉक्टर एलन शुड डैश लैक्चर ये आजगा जी कैंसल सो ऑप्शन नंबर ए जवाब तो लगा दियो टेक चूज द करैक्ट ऑप्शन टू कंप्लीट द सेंटेंसिज विद एन आइडिया ऑफ द पैसेज सो ये लगाने है डॉक्टर एलन थॉट दैट डैश बट इन स्ट इट वॉज एट ट्वेल्व सो ये लगा दो द मीटिंग वॉज एट इलेवन ऑप्शन सी लगा दो टेक एंड अगला प्रश्न देखो जी चूज द करैक्ट ऑप्शन टू कंप्लीट द सेंटेंसिज विद आइडिया फ्रॉम द पैसेज हाउ हैवर डॉ एलन वेंट टू द क्लासरूम एंड ट्राई टू एक्सप्लेन टू द स्टूडेंटेंट इ लगा दि आई हैव रिकॉर्डेड माई लेक्चर ऑन दिस कैसेट रिकॉर्डर सो यू विल बी एबल टू लिसन टू माई लेक्चर वैल आई गो टू द मीटिंग ऑप्शन ए लगा दियो टिक अगला प्रशन देखो चूज द करेक्ट ऑप्शन टू कंप्लीट द सेंटेंस यूजिंग द वर्ड फ्राम द पैसेज ये लगा दियो कैन आई बारो योर डैश आई वॉन्ट टू डैश सम म्यूजिक फॉर द पार्टी एद आजगा जी कैसेट रिकॉर्डर एंड रिकॉर्ड सो ऑप्शन नंबर बी ऑप्शन क्वेश्चन देखो जोड़ा सैकेंड लास्ट है चिल्ड्रन एक्वायर जनरल रूल थ्रू ऑल द फॉलोइंग एक्सैप्ट लगा दौ जी मीडिया वैसे मीडिया के राहें भी हो सकता है बट मीडिया इज़ नॉट अ प्राइमरी सो देख लियो बाकी आपके अकॉर्डिंग बाकी जोड़ा लास्ट है जी चूज द करैक्ट ऑप्शन टू कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसिज कीप इन माइंड द वर्ड्स इन द ब्रैकेट्स आर टू बी एडिड वी आर नसैसरी सिंस अर एक्सीडेंट मैरी हैज़ ट्राई टू लीड डैश पॉसिबल नॉर्मल लाइफ ये एज ऑप्शन बड़ी लगा दौ एज एज ਸੋ ਇਹ ਸਗੇ ਜੀ ਅੱਜ ਦੇ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੋ ਸਕਦਾ 1-2 ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਮੇਰੇ ਦੁਆਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਗਲਤ ਬਣਾਏ ਗਏ ਹੋਣ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਆਰਟੀਫੀਸ਼ੀਅਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਦੀ ਹੈਲਪ ਲਈਆ ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਨੰਬਰ ਬਣੇ ਨੇ ਸੋ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਥੈਂਕ ਯੂ so much for watching God bless you all